हेलो दोस्तों, यूट्यूब जीवन संजीवनी आयुर्वेदा में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको टीबी के मरीज़ को ठीक करने वाला आयुर्वेदिक नुस्खा बताएंगे जो आपकी टीबी की बीमारी को जड़ से ख़त्म कर देगा और आपकी छाती के अंदर होने वाले दर्द व पेट के दर्द को बिल्कुल ठीक कर देगा और टीबी की बीमारी आपकी जड़ से ख़त्म कर देगा। यह आयुर्वेदिक नुस्खा। दोस्तों, आज हम आपको जो भी टीबी के बीमार मरीज़ हैं और दोस्तों पुरानी से पुरानी खांसी है तो हम आपको अपने चैनल जीवन संजीवनी आयुर्वेदा के माध्यम से आपको बताएंगे। दोस्तों, यदि आपको बहुत ज़्यादा पुरानी खांसी है और आपको टीबी की बीमारी है तो दोस्तों आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। दोस्तों, मेरा आयुर्वेदिक नुस्खा ज़रूर आजमा करके देखना, यह 100% आपको फ़ायदा देगा। दोस्तों, मेरी वीडियो देख करके ये मत समझना कि मैं किसी लालच के या मैं किसी अपना चैनल चलाने के लिए आपको वीडियो में दिखा रहा हूँ या बोल रहा हूँ। तो दोस्तों, ये बिल्कुल भी मत समझना, मुझे कोई लालच नहीं है। दोस्तों, चाहे मेरा चैनल चले या ना चले, मैं सिर्फ लोगों को स्वस्थ रखने के लिए, कुछ लोगों को जो मेरा चैनल देखेंगे और जो मेरा चैनल देख करके मेरा नुस्खा आजमाएंगे तो दोस्तों उनको 100% जब फ़ायदा मिलेगा तो दोस्तों मुझे मेरे दिल को बड़ी ही खुशी होगी और मैं आपके लिए और अच्छी से अच्छी वीडियो, आपके लिए अच्छे से अच्छे नुस्खे बताता रहूँगा। क्योंकि दोस्तों, छोटी से छोटी बात, एक छोटी से छोटा नुस्खा हमारी ज़िंदगी को ठीक रख सकता है, बदल सकता है। दोस्तों, इसलिए मेरा नुस्खा ज़रूर आजमाना। ये बिल्कुल भी मत समझना कि दोस्तों मैं किसी लालच में हूँ, और मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करना, क्योंकि आपको तभी पता लगेगा कि मेरी कौन सी वीडियो किस रोग की बनी हुई है और यह वीडियो सही है या नहीं है। तो दोस्तों, मेरा नुस्खा आजमा करके ही आपको पता लगेगा। दोस्तों, आपको क्या करना है, यदि टीबी की बीमारी है या पुरानी खांसी है और खांसी नहीं रुक रही तो दोस्तों आपको सवेरे और शाम को, दोस्तों सोते टाइम आपको आजवाइन की 2 चम्मच आपने लेनी है और उसके अंदर 1 चम्मच थोड़ा सा रस, 1 चम्मच छोटी चम्मच अदरक का रस निकाल करके आजवाइन को गर्म पानी में उबाल करके काढ़ा बना लेना है। दोस्तों, आप सवेरे और शाम को सोते वक्त इस नुस्खे को करोगे तो दोस्तों आपकी टीबी की बीमारी लगभग 1 से 1.5 महीने के अंदर बिल्कुल गायब हो जाएगी। यह आयुर्वेदिक नुस्खा है दोस्तों, यह जड़ से आपकी टीबी की बीमारी को ठीक करेगा। दोस्तों, अजवाइन हमारे पेट के अंदर के जो जर्म्स या कीटाणु जमे हुए होते हैं उनको भी मार करके बाहर निकालने का कार्य करते हैं और दोस्तों हमारे ब्लड को साफ़ करती है। दोस्तों, अदरक आयुर्वेदिक औषधीय रूप है जिसको हम खाने से बड़ी बीमारी से निजात पा सकते हैं। दोस्तों, इन दोनों चीज़ों के नुस्खे को बना करके और आप 10 दिन तक करके देखो दोस्तों, आपको इतना फ़र्क पड़ेगा कि आप खुद ही कहोगे कि हाँ, ये चैनल बिल्कुल ठीक है। दोस्तों, इस नुस्खे को ज़रूर आजमाना, मेरी मेहनत का तभी फ़ायदा होगा जब आप लोग इस नुस्खे को आजमा करके देखोगे और आपको फ़ायदा होगा। दोस्तों,
अजवाइन अदरक का काढ़ा बना करके आप 10 दिन तक जब पियोगे तो आपको 100% फ़ायदा होगा। पहली बार में ही दोस्तों, पहले या दूसरे दिन में ही आपको फ़ायदा होना स्टार्ट हो जाएगा। दोस्तों, इसको लगातार आपने पीते रहना है। आपकी यह टीबी की खांसी जैसी बीमारियों को दूर कर देगा। दोस्तों, अगली वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि टीबी के मरीज़ को क्या चीज़ खानी चाहिए जिससे मरीज़ को ज़्यादा फ़ायदा हो। धन्यवाद दोस्तों।